दोस्तों मैं अपनी स्क्रीन पे आ गई हूँ। देखिए यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको दिखाती हूँ। मैं भी 2-3 साउंड इफेक्ट डाउनलोड किए, उससे दिखाती हूँ दोस्तों। जैसे मैं अपने फाइल्स में चल जाती हूँ। फाइल्स में जाने के बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर ढेर सारा मैंने साउंड इफेक्ट्स को अपना डाउनलोड किया दोस्तों। मैं आपको एक दो सुना देती हूँ। देखिए दोस्तों एक वो तो सॉन्ग वाला था दोस्तों। देखिए ये एक बेल वाला है। एक देखिए ये हंसी वाला है दोस्तों। आपको जो भी साउंड इफेक्ट अच्छा लगे दोस्तों आप उसे ले सकते हैं। उसके लिए सिंपली आपको इससे बैक आना है दोस्तों। बैक आने के बाद आपको अपने गूगल पर या क्रोम ब्राउजर पर, दोनों पर दोस्तों सर्च करना है। किसी एक चीज़ पर सर्च कीजिए दोस्तों। जैसे मैं गूगल पर ही सर्च करती हूँ। जैसे यहाँ पर लिखते हैं माई इंसेंट्स लिख के दोस्तों सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद दोस्तों देखिए इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। इस तरह का इंटरफेस खुलने के बाद दोस्तों देखिए सबसे पहला ऑप्शन दोस्तों हमें क्लिक करना है इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों कितना सारा साउंड इफेक्ट खुल गया ना दोस्तों। आपको जो भी साउंड इफेक्ट अच्छा लगे दोस्तों अपने वीडियो के लिए आप यूज कर सकते हैं। जैसे मैं आपको एक दो सुना देती हूँ दोस्तों। What a good boy. देखिए कितना ढेर सारा है ना दोस्तों। आपको जो भी अच्छा लग रहा है दोस्तों आप उसे यूज कीजिए। अब इसे डाउनलोड कैसे करना है दोस्तों? तो डाउनलोड करने के लिए देखिए दोस्तों क्या करना है आपको। सबसे पहले यहाँ देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको एरो का निशान दिख रहा है ना, सब क्या कि एरो का निशान दिख रहा है ना दोस्तों। तो आपको सिंपली इस पर क्लिक करना। जो भी आपको साउंड इफेक्ट अच्छा लगा दोस्तों तो सिंपली यहाँ पर एरो के निशान पर क्लिक कीजिए और देखिए इस तरह का हमारा इंटरफेस खुलेगा। फिर यहाँ पर आपको सबसे नीचे सेव का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर जाके अपना सॉन्ग को सेव कर लिए। देखिए दोस्तों लिखा है ना सेव सक्सेसफुली। तो इस तरह दोस्तों आप कोई भी साउंड को अपना वीडियो में यूज कर सकते हैं दोस्तों। इसे भी हम यहाँ से डाउनलोड कर लेते हैं दोस्तों। यहाँ पर सेव के ऑप्शन पर सेव कर लेते हैं। इस तरह से दोस्तों आप बहुत सारे साउंड इफेक्ट है जिसको आप लेके यूज कर सकते हैं दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी है दोस्तों तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। बाय।